Yesterday, I have tried to deal the topic of anthropology related to Indian evolution and culture, and the topic was lower Paleolithic culture. Today, at the same time, I am going to discuss a topic that is a parallel culture of lower Paleolithic, that is Suhan culture. If I should say about the time period of this culture, then the time period of this culture is 5 lakh to 1.2 lakh. Year BC. It means this culture, Suhan culture, is between 5 lakh year to 1.25 lakh year BC or old. It is 5 lakh to 1.2 lakh year old culture, or it exists between 5 lakh to 1.2 lakh year. So this culture is basically the same, and even you will learn, and I will discuss about some characteristics of this culture, you will find and you will come to know that this culture also have some common features as mentioned, and as I have mentioned in lower Paleolithic culture. So what I have discussed earlier in lower Paleolithic culture, that the lower Paleolithic culture have also different time period, like that culture is between 2.5 lakh to 1.5 lakh approx. And in lower Paleolithic culture, what I have discussed about some different culture is that, and the characteristics of socioeconomic feature of that culture is, the people of that culture belong to Homo erectus phase. They were Homo erectus. They used to live in open air, and they were basically bipedalism, and some of their other characteristics, they were hunter gatherers, and this type of some basic features they have. And I have also mentioned and discussed about some tools, because agar us samay ke culture ko agar hum dekhe to jo bhi hunter gatherers the, to jo bhi wo animal ko hunt karte honge, to usko hunt karne ke liye unke paas tools rehna zaruri hai. To jo kuch tools maine discuss kiya tha, like chopper chopping tools and hand axes and cleavers, those having some different type of uses, like chopping, cutting and digging and skinning of animal. और इन सब जो टूल्स है उसको बनाने के लिए जो टेक्निक यूज होता था, जैसे कि डायरेक्ट परक्यूशन टेक्निक, सिंपल कंट्रोल टेक्निक और एनविल एंड एनविल टेक्निक, जिसका बेसिक जो मैथ्स था उस टूल को बनाने के लिए, वो एक स्टोन को दूसरे स्टोन के साथ कोलाइड करना और एक फ्लेक को बाहर निकालना, उसको एज अ टूल यूज़ करना, यही उसका बेसिक जो फॉर्मूला था उस कल्चर का था टूल बनाने के लिए. लेकिन when we come to Suhan culture, we find many different things in this culture. Like if I have to say about the climate condition and of this culture, that this culture also have the same climatic condition like lower Paleolithic have. It means it has also second interglaciation, third interpluvial or mineral glaciation like climate, because the both culture represent and are parallel, so it can be said that they have a same climatic condition, and geographical location is the geographical location of this culture is Potwar Plateau of Pakistan, currently in Pakistan, Potwar Plateau. तो मैंने एक फिगर यहाँ कोशिश किया है कि इस फिगर से आपको मैं समझाने की कोशिश करूँ इसका लोकेशन. अगर सिर्फ इस कल्चर के लोकेशन को देखें तो बहुत ही ब्यूटीफुल लोकेशन है इस कल्चर का, कि नॉर्थ में हिमालय, साउथ में सॉल्ट रेंज, एंड वेस्ट में पीर पांजाल और ईस्ट में शिवालिक हिल, शिवालिक रेंज. सोच सकते हैं कितना ब्यूटीफुल लोकेशन है इस कल्चर का. उसके अंदर वहाँ पर एक रिवर है इंडस, एंड अदर रिवर इज झेलम पाकिस्तान में, और वहाँ पंजाब की उस तरफ पाकिस्तान का जो लोकेशन है वहाँ पर एक इंडस रिवर है. इंडस रिवर, आप हिस्ट्री में पढ़े होंगे इंडस सिविलाइजेशन के बारे में, तो वहाँ का जो इंडस रिवर है उसका एक ट्रिब्यूटरी झेलम है. तो इंडस और झेलम के बीच में एक और रिवर है, डेट इज सुहान रिवर, सुहान रिवर. और सुहान रिवर के आसपास का कल्चर को सुहान कल्चर कहा गया. बेसिकली कोई भी कल्चर को हम किसी भी रिवर के नेम पर रखते हैं, जैसे कि इंडस वैली सिविलाइजेशन, तो वहाँ का जो सिविलाइजेशन था, वहाँ का जो सभ्यता था, वहाँ का जो इकोनॉमिक लाइफ था, पॉलिटिकल लाइफ था, वहाँ का जो भी कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर का लाइफ था, उस लाइफ को हमने
इंडस के नाम पर रखा कि यह इंडस सिविलाइजेशन है। उसी तरह से यहाँ उसके आसपास एक और कल्चर था सुहन कल्चर, जो इंडस से पहले कल्चर था, तो सुहन कल्चर, तो सुहन रिवर के नेम पे उस कल्चर का नाम सुहन रिवर रखा गया। और फिगर शो करता है कि वो जो रेंजेस है, बहुत सारे माउंटेन रेंजेस, उसके बीच जो दो रिवर है इंडस और झेलम, उसके बीच एक रिवर है डेट इज़ सुहन रिवर। वहाँ पे एक पोटवार प्लेटू है डैट करेंटली इन पाकिस्तान डैट शोज सुहान कल्चर। तो इस लोकेशन को ही ठीक से बताने पर आपको ठीक ठाक मार्क्स मिल जाएंगे एग्ज़ाम में। सुहन कल्चर के बारे में इतना जानना ही बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है, इतना भी लिखना बेसिक, मतलब इतना लिखना, इसको इंट्रोडक्शन में लिखना बहुत ही इम्पोर्टेंट होगा आपके लिए। तो यहाँ पर एक लाइन मैं पढ़ता हूँ, बहुत ही इम्पोर्टेंट लाइन है। सुहन कल्चर एंड सुहन एंड द रिवर सुहन वॉज फ्लोइंग थ्रू दिस प्लेट्यू एंड इट इज़ लोकेटेड इन हिमालय ग्लेशियल एंड इंटर ग्लेशियल जोन, बट आई एम टॉकिंग अबाउट क्लाइमेट कंडीशन एंड देयरफॉर इट हैड बीन इन्फ्लुएंस्ड प्राइमरीली बाय द क्लाइमेट ऑफ ग्लेशिएशन एंड इंटर ग्लेशिएशन। सो व्हाट आई हैव मेंशन्ड द क्लाइमेटिक कंडीशन ऑफ दिस कल्चर, द डिस्कवरी डी टेरा एंड पैटरसन डिस्कवर्ड इट। तो जो दो साइंटिस्ट थे डी टेरा एंड पैटरसन, वो डिस्कवर दिस सुहन कल्चर। सुहन कल्चर के बहुत सारे स्टेजेस हैं, इसको अगर और डीपली समझे सुहन कल्चर को, इसके बहुत सारे स्टेजेस हैं। फर्स्ट इज प्री सुहान, अर्ली सुहान एंड इवॉल्व सुहान एंड लेटर सुहान। फोर स्टेजेस है इसके, प्री सुहान, अर्ली सुहान, लेट सुहान एंड इवॉल्व सुहान। तो ये चारों जो सुहान के जो स्टेजेस है, और सुहान वैली को जो चार स्टेजेस में डिवाइड किया गया, इसके अलग कैरेक्टरिस्टिक्स है। अगर आप प्री सुहान को देखें तो स्प्लिट पेवल्स एंड फ्लेक्स विद स्मॉल बल्ब और परक्यूजन, वही जो टेक्निक टेक्नोलॉजी था टूल बनाने का, कि किस तरह से हम डायरेक्ट परक्यूजन टेक्निक में तो टूल टेक्नोलॉजी को बनाते थे, तो उस तरह से ही स्प्लिट पेवल्स और एंड फ्लेक्स को स्प्लिट करना और वहाँ से एक तरह का फ्लेक बनाना होता था। प्री सुहान जो लगभग लोअर पैलियोलिथिक को शो करता है वो था। अर्ली सुहान यानी कि सुहान के पहले क्या था वहाँ पर, वो बताता है प्री सुहान। प्री सुहान में स्प्लिट करना, फ्लेक को पेबल को स्प्लिट करके स्मॉल बल्ब और परक्यूजन बनाना, वो था प्री सुहान। और फिर जब आता है आपका अर्ली सुहान, यानी कि सुहान जब शुरू होता है, उसका जो अर्ली स्टेजेस था, अर्ली जो पीरियड था, वो क्या कहता है, हैंडेक्स एंड पेबल टूल्स एंड चॉपर चॉपिंग। हैंडेक्स पेबल्स एंड चॉपर चॉपिंग, और हैंडेक्स पेबल्स और चॉपर चॉपिंग कहाँ था, लोअर पैलियोलिथिक में भी था। तो मैंने कहा ही कि ये दोनों एक पैरेलल कल्चर है, और पैरेलल कल्चर होने की वजह से इसके पास कुछ ना कुछ तो कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स जरूर होंगे। तो क्योंकि सुहान से पहले वहाँ पर पेबल और फ्लेक को स्प्लिट करना था, तो आपका ये जो अर्ली सुहान था, यहाँ पर आपका चॉपर चॉपिंग और आपका हैंडेक्स आ गया। इट मीन्स सुहान कल्चर इज बेसिकली शोइंग द टूल टेक्नोलॉजी एंड टूल्स ऑफ दैट कल्चर, एंड थ्रू टूल्स इट इज ट्राइंग टू शो दैट द कल्चर विच इज रिप्रेजेंटेड और शोन इन सुहान कल्चर इज द सेम एज ऑफ लोअर पैलियोलिथिक कल्चर। और जब अर्ली कल्चर में तो आपका चॉपर चॉपिंग और हैंडेक्स हो गया, और जब सुहान कल्चर थोड़ा सा इवॉल्व हुआ, मैच्योर फेज में गया, यू कैन से इन लेट सुहान में जब गया, तो वहाँ पर क्या था, चॉपर चॉपिंग था, कॉम्प्लेक्स था, फ्लेक था, इंक्रीज इन नंबर, लाइटर एंड नीटर टूल्स। तो दो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर जो हुआ, लाइटर टूल्स आने लग गया, क्योंकि लेट सुहान में एक कैरेक्टरिस्टिक्स ये हुआ लेट सुहान में जाने के बाद, कि लेट सुहान में, क्योंकि लेट सुहान तक जो क्लाइमेटिक कंडीशन था थोड़ा सा चेंज होने लगा। मैंने लोअर पैलियोलिथिक में बताया था, कल्चर में बताया था, कि क्योंकि जो लगभग मिडिल पैलियोलिथिक कल्चर था, वहाँ तक जाते जाते 300,000 साल लगभग हो चुका था, वहाँ पर क्लाइमेटिक कंडीशन थोड़ा सा चेंज होने लगा वहाँ से, और वहाँ से एक क्लाइमेटिक कंडीशन चेंज होने की वजह से कुछ ऐसे एनिमल्स आने लगे जिनको हंट करना इतना इजी नहीं था। क्योंकि पहले जो एनिमल को वो हंट करते थे, उसको हंट करना इजी था, क्योंकि वो एक हैवी टूल से भी उनको हंट कर लिया जाता था। तो जो पहले जो टूल्स बनता था लोअर पैलियोलिथिक में या अर्ली सुहान कल्चर में, जो टूल्स बनता था वो हैवी टूल्स होता था, और हैवी टूल्स से आप हैवी एनिमल को हंट कर सकते थे जल्दी, जो ज़्यादा फुर्तीला ना हो। लेकिन बाद में जब ये लेट सुहान कल्चर में पहुंचा ये सिचुएशन, और वहाँ पर के जो एनिमल थे थोड़ा फुर्तीले एनिमल, एक्टिव एनिमल होने लगे, और उसको हंट करने के लिए आपके पास लाइटर टूल होना जरूरी है, तभी आप उस चीज़ को हंट कर सकते हैं। तो वहाँ पर आते आते ऐसा एक अलग तरह का चॉपर चॉपिंग का एक कॉम्प्लेक्स फॉर्म जैसा टूल्स आने लगा, जिससे कि
ऐसे अलग अलग तरह के एनिमल को भी हंट किया जा सके जो कि ज़्यादा एक्टिव है, ज़्यादा फुर्तीले हैं। तो इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है लाइटर एंड नीटर टूल्स, तो लाइटर टूल्स का ये सिग्निफिकेंस है। उसके बाद एक और स्टेज था स्वान कल्चर का। स्वान कल्चर भी पोटवार प्लेटू के पास का जो कल्चर था, नॉट ऑफ होल इंडिया, नॉट ऑफ होल इंडिया एंड वर्ल्ड, इट इज़ शोइंग द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ओनली पोटवार प्लेटू कल्चर और स्वान कल्चर, दैट इज लोकेटेड इन सुहन रिवर और बिटवीन द फोर रेंजेस, हिमालय, पीर पांजाल, सॉल्ट रेंज एंड शिवालिक। सो द लास्ट सुहन कल्चर और इवॉल्व सुहन कल्चर वॉज मोस्टली फ्लेक टूल्स प्लस अर्लियर टूल्स, ब्लेड टूल्स एंड बट स्मॉल इन नंबर। अब यहाँ दो चीज़ लिखा हुआ है, ब्लेड टूल्स, फ्लेक टूल्स। अगर अभी तो आप शायद नहीं पढ़े हैं मिडिल पैलोलिथिक कल्चर, मैंने नहीं बताया, अगर आप कहीं पढ़े हैं मिडिल पैलोलिथिक कल्चर तो आप रिलेट कर पा रहे होंगे कि मिडिल पैलोलिथिक कल्चर में ब्लेड का जो टूल था वो आ गया था। तो मिडिल पैलोलिथिक कल्चर में क्योंकि ब्लेड का टूल्स आ गया, और जो इवॉल्व सुहान कल्चर है उसमें भी ब्लेड आ गया। तो आप इससे इस चीज़ को कनेक्ट कर सकते हैं कि सुहान कल्चर जो है प्योरली लोअर पैलोलिथिक और मिडिल पैलोलिथिक को फॉलो करता है। तो हम कह सकते हैं कि जो सुहान कल्चर का जो अर्ली फेज था लोअर पैलोलिथिक को रिप्रेजेंट करता है, और लेट सुहान और लगभग इवोल्व सुहान तक जाते जाते ये जो कल्चर है सुहान कल्चर, वो बेसिकली मिडिल पैलोलिथिक कल्चर को फॉलो करने लगता है, क्योंकि जो टूल्स है लोअर पैलोलिथिक कल्चर में और मिडिल पैलोलिथिक कल्चर में, तो लोअर पैलोलिथिक कल्चर और मिड पैलोलिथिक कल्चर के जो टूल्स है हैंड एक्स, क्लीवर्स, चॉपर चॉपिंग टूल्स, एंड इन द लेटर फेजेस मिडिल पैलोलिथिक में पॉइंट्स, बोरर्स और दिस वन दैट इज सॉरी दिस वन दैट इज ब्लेड टूल्स। तो ये ब्लेड टूल्स क्योंकि मिडिल पैलोलिथिक कल्चर में आ गया, और सिमिलरली वेन हम जब सोहन कल्चर को पढ़ते हैं तो अर्ली सोहन में हम चॉपर चॉपिंग और हैंडेक्स को देखते हैं, उसके बाद इसके लेटर फेजेस और इवॉल्व सोहन कल्चर में हम ब्लेड टूल्स को देखते हैं। तो हम इससे यह कनेक्शन इसको कनेक्ट कर सकते हैं इस तरह से कि जो सोहन कल्चर है और लोअर पैलोलिथिक और मिडिल पैलोलिथिक कल्चर है, बेसिकली ये एक पैरेलल कल्चर की को शो करता है, बेसिकली ज्योग्राफिकल लोकेशन डिफरेंट हो। सो आई थिंक व्हाट आई एम ट्राइंग टू डिस्कस दैट यू आर अंडरस्टैंडिंग। सो दिस आर सम डिफरेंट स्टेजेज और डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ सुहन कल्चर। सो सम ऑफ द डिफरेंट फीचर्स कैन ऑल्सो बी डिस्कस्ड हेयर। एक दो और फीचर्स डिस्कस करते हैं सुहन कल्चर के। को एग्जिस्टेंस ऑफ चॉपर चॉपिंग ऑफ पेबल्स एंड हैंड एक्स क्लीवर्स इज कैरेक्टरिस्टिक ऑफ सुहन कल्चर। चौतरा साइट, चौतरा साइट है, आप गूगल करें, अभी मेरे पास मैप तो नहीं है लेकिन मैं नहीं बता पाऊंगा। चौतरा साइट आप गूगल कीजिए कि इंडिया के मैप पर चौतरा साइट कहाँ है, और चौतरा साइट से हमें सुहन कल्चर के से रिलेटेड कुछ ऐसे स्टोन टूल्स मिले जो चॉपर चॉपिंग और क्लीवर्स और इस तरह के टूल्स को रिप्रेजेंट करता है। तो यह एक कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकता है, बता रहा है यहाँ पर कि यह कैरेक्टरिस्टिक्स है सुहन कल्चर का। चौतरा साइट से मिले हुए कुछ आर्टिफैक्ट्स और आर्कियोलॉजी से यह प्रूफ होता है कि उस समय के कल्चर में कॉप चॉपर चॉपिंग और यू कैन से हैंडेक्स भी मिला है। दिस इज एन इंडिकेशन ऑफ को एग्जिस्टेंस ऑफ टू डिफरेंट ह्यूमन पॉपुलेशन इन क्लोज प्रॉक्सिमिटी विद डिफरेंट टूल टाइपोलॉजी। तो मैंने पहले भी कहा एक पैरेलल कल्चर है, तो डिफरेंट कल्चर को शो कर रहा है यहाँ पर। क्लाइमेटिक रिजाइम, ग्लेशिएशन, इंटरग्लेशिएशन, और इस समय का जो क्लाइमेट था ग्लेशिएशन और इंटरग्लेशिएशन, मैंने लास्ट वीडियो में बताया था ग्लेशिएशन और इंटरग्लेशिएशन इन द सेंस कि ग्लेशियर का जमा होना या पूरा अर्थ आइस से कवर होना। अर्ली स्वान एंड लेट स्वान बिलोंग टू लोअर पैलोलिथिक एंड इवॉल्व स्वान बिलोंग टू मिडिल पैलोलिथिक कल्चर। आई हैव अर्लियर सेड दिस, इट हैज ऑल्सो बीन रिटेन हेयर कि जो अर्ली स्वान था लोअर पैलोलिथिक कल्चर को रिप्रेजेंट करता है, एंड जो लेटर स्वान है वो मिडिल पैलोलिथिक कल्चर को रिप्रेजेंट करता है और बिलोंग करता है। तो इसमें तो मैंने पहले इसको डील किया, मैंने नहीं देखा था कि अदर फीचर्स में क्या लिखा है यहाँ पर बुक्स में। तो जब मैंने इसको पढ़ा तो सेम था जो मैंने पहले बता दिया आपको। तो द सेम थिंग यू कैन राइट, एंड दिस इज एक्चुअली बहुत है, इतना बहुत है आपको एग्जाम में लिखने के लिए। मिडिल पैलोलिथिक कल्चर को हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करते हैं। तब तक थैंक यू।